Welcome to the channel Easy Trick of Computer Science. Students and as well as those students who learn something new in the computer science field. So this is the new series related with the regression analysis, and the first part of the regression analysis already available on the channel. So those students who don't see the first part, the link available in the description box, kindly see that part, and after that you will see the regression coefficient. This is the regression coefficient, and in the previous video we discussed about the regression analysis with the starting phase. So with this regression coefficient, we find out the coefficient on the central point with the 90 degree axis by the direct method. With the direct method, the regression equation y on x is the y is equals to a plus bx. This equation is the normal equation, as same as the previous tutorial. This is not changed. So the coefficient values are changed. So as per the coefficient value, when it is dependent on the y on x, we will take as the summation xy divided by summation x square. So what is the small x? This is the small x and this is the small y. These are the different values as per the regression analysis, capital value x and capital value y. So the small x is equals to the capital X minus mean, y is equals to the capital Y minus mean. X and y values are already given into the sum always in the regression equations. So you will take as x equals to x minus x bar, y equals to y minus y bar. And if it is dependent on the regression equation next, that is on the x on y, the normal equation is again same as per the regression values, that is x is equals to a plus by, but the coefficient is little bit different, that is summation xy divided by summation y square. And same, x is equals to x minus x mean, y is equals to y minus y mean. The formulas are very simple. If you see that both the formula, this is very simple. When it is y on x, you will take the x square, because the x having the major value. When it is dependent on x on y, then you will take as summation y square, and the upper portion is the same as per the formula given. So now we will discuss about the numerical phase of the particular thing. And the numerical phase said that, particularly numerical one, define the two regression equations from the following data. There are two types of variables over there. X having the value 6 to 10, 4, 8, and Y having values 9, 11, 5, 8, 7. And what we find out, that is specify in the statement that if X, capital X is equals to 2.5, what will be the value of Y? Kindly repeat and think the statement in your mind before you proceed on the tutorial. When you will see that video, that is, if x is equals to 2.5, what will be the value of y? Means jab x ki value 2.5 hogi, to us time ke upar y ki value kya honi chahiye? Ek given value unhone hame de bhi di hai, jisko hame include karke chalna padega, jo hum later on include karenge for some specific condition. So firstly हमें regression ही निकालना है इन दो values को लेके, लेकिन अब हमें coefficient निकालना है. So सबसे पहले हमें small x के लिए क्या निकालना था, x minus x bar. X की values given है, सबसे पहले आप x bar निकाल लीजिए. X का total हमारे पास आ रहा है summation x 30, and total terms कितनी है हमारे पास, number of terms 1, 2, 3, 4, 5, और हमारा मीन आ गया यहाँ से 6. और y का अगर टोटल चेक करोगे तो y का टोटल है हमारे पास 40. सो 40 डिवाइडेड बाय 5 80. सो x इज इक्वल्स टू x माइनस x बार, मतलब 6 इसमें से माइनस करना है इन टोटल टर्म्स में से, और y में से हमने 8 माइनस करना है इन टोटल टर्म्स में से. जब हम माइनस करेंगे तो ये हमारी वैल्यू मिलेंगी, y में से हम माइनस करेंगे 8 हर टर्म में से, तो हमें ये वैल्यूज मिलेंगी. सो द नेक्स्ट कोएफिशिएंट पॉइंट सेड दैट कि आपको x स्क्वायर निकालना है, क्योंकि यहाँ पे सामने हमें कुछ नहीं दे रखा कि आपने x on y निकालना है या y on x निकालना है. द हिंट इज
फाइंड द टू रिग्रेशन इक्वेशंस. टू रिग्रेशंस मींस एक्स ऑन वाई बी निकालना है और वाई ऑन एक्स बी निकालना है, दोनों ही निकालने हैं. और दोनों के फॉर्मूला में हमने देखा था कि एक में एक्स स्क्वायर आता है, एक में वाई स्क्वायर आता है. सो अब हमें टेबल में नेक्स्ट पार्ट एक्स स्क्वायर भी चाहिए, वाई स्क्वायर भी चाहिए. सो एक्स स्क्वायर हमने स्मॉल एक्स से लेना है, क्योंकि इस फॉर्मूला में ध्यान से देख लीजिएगा वीडियो को पीछे करके कि स्मॉल एक्स का स्क्वायर था. सो एक्स का स्क्वायर करेंगे और ये स्मॉल वाई का स्क्वायर. उसके बाद हमें समेशन एक्स वाई दोनों ही फॉर्मूला में चाहिए, अपर पोर्शन में आप एक्स और वाई का मल्टीपल कर दोगे. देखो जीरो को जीरो के साथ किया, जीरो को सॉरी जीरो वन के साथ, माइनस फोर थ्री, फोर माइनस थ्री, माइनस टू जीरो, टू माइनस वन टू. सो टोटल किस किस का चाहिए अब हमें, समेशन एक्स स्क्वायर, समेशन वाई स्क्वायर एंड समेशन एक्स वाई. सो दिस इज अवर कोएफिशिएंट फॉर्मूला बी वाई एक्स इज इक्वल्स टू समेशन एक्स वाई डिवाइडेड बाय समेशन एक्स स्क्वायर. सो समेशन एक्स की वाई की वैल्यू क्या आई है हमारे पास, माइनस 26, समेशन एक्स स्क्वायर क्या है 40. और जब आप इसको कैलकुलेट करोगे आपको ये टर्म मिलेगी माइनस 0.65. एंड व्हेन यू विल प्रोसीड ऑन दैट पर्टिकुलर पार्ट एक्स ऑन वाई, सो बी एक्स वाई इज इक्वल्स टू समेशन एक्स वाई डिवाइडेड बाय समेशन वाई स्क्वायर. समेशन एक्स वाई की वैल्यू सेम है माइनस 26, बट समेशन वाई स्क्वायर की वैल्यू है 20. सो इन दोनों को सॉल्व करने के बाद हमें मिलेगा माइनस 1.3. सो अब हमने पॉइंट देखना है रिग्रेशन इक्वेशन एक्स ऑन वाई जो हमें गिवन दे रखी है कि अब क्या निकालना है. सो गिवन के लिए हमारे पास इक्वेशन को हम जब निकालते हैं तो लिटिल बिट चेंज है, चेंज कुछ नहीं है. अगर आप ध्यान से देखोगे कुछ नहीं किया गया. उन्होंने क्या बोला था कि आपको एक्स की वैल्यू 2.5 दी गई है, सो व्हाट विल बी द वाई. जब हमें 2.5 वाई की वैल्यू उन्होंने दी ही एक्स की है तो एक्स पे गिवन है ना, मीन्स एक्स ऑन वाई निकालना है हमने, तभी तो हमें वाई की वैल्यू मिलेगी. सो पहले हम एक्स की इक्वेशन निकालेंगे. एक्स की इक्वेशन निकालने के लिए एक्स का मीन प्लस बी एक्स वाई, वाई माइनस वाई बार. सो एक्स का मीन हमारे पास जो टोटल निकला था, जो पहले हमने सब में निकाला था, आपको मैं फिर दिखा देती हूँ, दैट इज द 6. यहाँ पर हम पुट करेंगे 6. एंड बी एक्स वाई जो हमारे पास निकला है, जो बी एक्स वाई निकला था एक्स ऑन वाई के कोएफिशिएंट से, ये हमने अभी अभी निकाला था माइनस 1.3. सो वी विल टेक माइनस 1.3 ओवर हेयर. एंड वाई माइनस वाई बार, वाई बार भी हमारे पास निकला था मीन 8. सो दोनों से एक इक्वेशन डेवलप हो जाएगी 16.4 माइनस 1.3 वाई. सो जब हमारे पास ये इक्वेशन आ गई है तो अब हमें 2.5 वैल्यू गिवन है किसकी, एक्स की. सो हमें इसको चेंज करना है वाई के इक्वलेंट. सो हम पुट करेंगे एक्स को सब्सटीट्यूट करने के लिए, सिर्फ हम इसको चेंज कर रहे हैं. एक्स की वैल्यू 2.5 हमने पुट कर दी है ऑलरेडी और ये इक्वेशन बन गई है ये वाली, दैट इज 11.9 माइनस 0.65 एक्स. और एक्स की हमें वैल्यू दी गई है, क्या दी गई है, 2.5. सो 16.4 वाई भी था हमारे पास एंड 1.3 भी था, और उससे हमने ये एलाबोरेट कर लिया है. वाई की वैल्यू जो गिवन हमारे पास आ रही है वो हमने ले लेनी है, वाई इक्वल्स टू 11.9 माइनस 0.65 एक्स. इसमें जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो वाई का आंसर हमें मिल जाएगा 10.275. सो द सम इज कम्प्लीट ऑन दैट टाइम, क्योंकि हमें बोला गया था कि टू रिग्रेशन लाइन्स निकालो, हमने निकाल ली हैं. और क्या बोला गया था आपको कि आपने ये वैल्यू देखनी है. ये था हमारा रिग्रेशन कोएफिशिएंट का एक सम. होप सो कि आपको ये ट्यूटोरियल भी बहुत अच्छा लगा होगा. एंड इफ यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग एनी टाइप ऑफ रिग्रेशन, काइंडली कमेंट इन टू द कमेंट बिलो. And if you like that tutorial, kindly share with your friends and batchmates. So you all will help together. Thank you.